बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ज़ैड कंबो चैनल में वेलकम है। अगर आपके पास कोई ऐसा मरीज़ आता है जिसे बहुत ज़्यादा जमाइयाँ आती हैं, जिसे बहुत ज़्यादा सुस्ती है, जिसे बहुत ज़्यादा काहली है और वो फ़ील करता है, वो आपको बताता है कि मुझे सुस्ती बहुत ज़्यादा आती है और मुझे जमाइयाँ बहुत ज़्यादा आती हैं, तो उसको आप 2 मेडिसिन्स इस्तेमाल करा सकते हैं। नंबर 1 कालीफास, नंबर 2 क्लिकेरिया फास। ये दोबारा से सुन लें, नंबर 1 कालीफास, नंबर 2 क्लिकेरिया फास। ये दोनों मेडिसिन्स जो हैं ये आप 30 पावर में लेनी है और इसको थोड़े से पानी में, यानी 1 चम्मच पानी में इसके 5 कतरे लें और पहले एक मेडिसिन ले लें, फिर उसके तकरीबन 10 मिनट बाद या 15 मिनट बाद दूसरी मेडिसिन आप इस्तेमाल कर लें। इससे क्या होगा कि इस आपके ब्रेन में भी पावर आएगी और आपकी बॉडी में भी पावर आएगी और आपकी सुस्ती, काहली और ये जो बहुत ज़्यादा जमाइयाँ लेना है, इससे आपको निजात मिल सकती है। अल्लाह हाफ़िज़।